तड़पती गर्मी में शेर ठंडे पानी से नहाने तालाब में छलांग लगाता है, पर तालाब का पानी भी गर्मी से उबल रहा था। शेर का दिमाग भी गुस्से से तप जाता है और वह ठंडे ठंडे बर्फ के पानी से नहाता है, फिर भी इसकी गर्मी दूर होने का नाम नहीं लेती। शेर को बहुत गुस्सा आता है। यह देख शेर का पालतू मुर्गी विमान भरकर बर्फ लाता है और बर्फ की बारिश करवाता है। शेर की सारी गर्मी दूर हो जाती है, फिर भी मुर्गी रोता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं